then potential of bee pollination. People, you all know that bees are very good pollinator, and nowadays it has been proved scientifically that by bee pollination the crop yield is increased. So in Himachal Pradesh during flowering season, apple flowering season, this demand has been increasing year by every year. It's and average rent per colony ranging from 400 to 700 for a period of 15. Only for 20 days, the farmer, the apple producer, they are providing rupees 4,000 to 700 rent per day for a period of 20 days. Yeah, it is for 20 days. Similarly, in Maharashtra, for pollination of palm kernel and onion seed crop, in Maharashtra, farmers are paying a rent of rupees 1500 per colony per month. So, bees are very good pollinator. So, this way also, you can earn money. This is all. Thank you so much. Okay. Sorry for the delay. And first of all, I would like to thank Dr. Pahil, Director and Dean of Agriculture of this university, and Dr. Pooja and other faculty members, and all the participants, mainly the students from this university and other universities. So I would like to welcome everybody for this this webinar. So my topic on which I am going to discuss is research and developments and challenges in the area of honeybees and pollinators in India. So this will be my topic. So isko Dr. Pooja, main aage kar sakta hun, you will do it. Okay. Sir, I'll do it. Okay. Yes, sir. Under ICR system, a full-fledged All India Coordinated Research Project is working. And actually, the National Commission on Agriculture recommended this. And in 1981, the AICRP on honeybees was launched. And then it was shifted from in 2014 from HAU Hisar to this IRI at the headquarter of the ICR. And presently we have around 26 centers, 18 regular centers and 8 voluntary centers in the country. So this is the picture. Next, please. It takes time. So this is the overall that we have the centers across the country, the regular centers or the voluntary centers, starting from Jammu and Kashmir. We have two centers, one in Srinagar, one at Jammu, then in Himachal Pradesh, two at Palampur and Solan. Then we have in Ludhiana, we have in Hisar, then we have in Pantanagar, we have in Rajasthan in Kota, very big state, but only one center. MP, we do not have any regular or voluntary center, but Bihar, we have in Pusa Bihar, we have in Assam, we have in Nagaland at Medzifema, we have it in Imphal, and like this, in southern states, Tamil Nadu, Coimbatore, in Kerala, we have in the Trivandrum, and also Karnataka, Bangalore, and Goa, we do not have, but at Baramati. And in Gujarat, we have at Navsari, Odisha, Bengal, we have two centers. So like this, we have 26 centers across the country doing research work. Mainly research work is being done in the area of honeybees and pollinators in the in these all centers. Next, please. So, friends, as already mentioned by Dr. Pahil, and all we know that honeybees are doing a wonderful job, a very important job of crop pollination across the globe. So, more than 70% job of pollination is performed by honeybees mainly, and around 10 to 15% other flies, bees, butterflies, moths, and beetles, birds, and wasps, they are also doing some job in pollination. But mentioned by in opening remarks by Dr. Pooja, she was telling that in cross-pollinated crop, yes,
the self-pollinated crop, even 5 to 10%, the roll is done by the pollinators. And in cross-pollinated crops, 95%. Here is the example of self-pollinated and cross-pollinated crops. Rapeseed is a cross-pollinated crop, and mustard is a self-pollinated crop. But in mustard, if there is no added pollination, then the yield will be reduced. If we are doing, if we are providing added pollination, if we are keeping the honeybee boxes over there around the field, then the yield increased from 25 to 30%, and also the quality. This is around in terms of oil content. So thereby I am mentioning, in case of tomato, being a highly self-pollinated crop under open environment, it is air-assisted pollination. But when we are growing tomato, no, please hold there. Then in case of tomato, when we are growing the crop under protected environment, under greenhouses, then when there is no air movement, so thereby it needs aided pollination. So what kind of pollinators can do this job? Honeybees usually do not the efficient pollinator for this crop, but bumblebees, which are doing this job through buzz pollination. So they are sitting on the downside of the flower and they are doing this job perfectly. So they are the best pollinator for the tomato crop under greenhouses or net houses. So like this cross-pollinated crop, there are abiotic factors, some wind and water around 10%, and insects including the honeybees or others are doing the job more than 85%, and 80% around is done by honeybees only on across the regions and across the countries on this globe. So, and all the crops, not only agricultural crops, your forest or your whatever are their grasses, the job is done by honeybees and other pollinators. Okay, next please. Okay, next, please. So, friends, now you can see if there is a deficit in pollination, the picture of the market will look like this. So, this is a Disney picture. And if the perfect pollination has been done, and if there is no deficit in pollination, next, please. So, then the picture will be like this. So, next, please. So this will be the difference in the picture, that now the yield has increased, the quality has increased. So this is what we can see, the role of pollinators or honeybees or other pollinators in all the crops, agriculture or horticulture. In horticulture, the importance of the honeybees is much more in comparison to the agricultural crops like wheat or rice, which are the major crops. Maybe the pollinators are not contributing much more. But in case of the horticultural crops, either the fruits or vegetables, and mainly in seed production programs, hybrid seed production programs, either of the crops like pearl millet or maize or others, or carrot or onion or radish or corn crops, where the CMS system or the SI system, the cytoplasmic male sterility or the self-incompatibility system is used for hybrid seed production programs. They are really the pollinators, the honeybees and other pollinators. They are doing a wonderful job, a very important job. Otherwise, this crop, the seed crops cannot succeed. It will be a failure only. Next, please. Next. Yes, sir. So, friends, there may be thousands of the species of bees across the globe, and in different regions and countries, but for us these nine species are very important. That is Apis dorsata, a wild bee called rock bee, then Indian bee, which is indigenous in nature, which is Apis cirana indica, then we have the little bee Apis floria, again wild one, cirana is domesticated, then European bee, very important species Apis mellifera, and it is being used in different parts of the country, in different part of the world, in European region, in Mediterranean region, in US, in Latin America, in South Africa, in Australia, in New Zealand. So this is very prominent species Apis mellifera, and it is a very efficient pollinator. And in honey production also, this is the most efficient honeybee species, producing maximum
quantum or quantity of honey and buy other byproducts. Then we have other, the stingless bees, Tetragonella aerandipidis, and also the Apis laboratoria and others are very important for the pollination purposes. Next, please. So for really for India, these five presently are very important, Apis mellifera and Serranine indica. They are the domesticated one which we are keeping in beekeeping. We are using these two species in beekeeping. My next speaker will be speaking on this aspect about the beekeeping. But I am telling these are very important species, mellifera and Serranine indica. And mellifera is a very efficient pollinator, and Serranine indica also. And Dorsata and Floria, both are again very important, but they are wild one. But for the regions like arid and semi-arid parts of the country, these two species are very important, and they are playing, their entire agriculture in arid and semi-arid regions is dependent upon these two species mainly, where we cannot go by rearing or by beekeeping with the help of mellifera and indica. It is not possible because of the adverse climatic conditions of arid and semi-arid regions. Thereby, the agriculture or horticulture or the crops or the seed spices or other crops, the grasses, they are surviving, medicinal plants or other crops, their entire crops are surviving on the these two species, that is Dorsata and Floria. Then now, a very good work is going on Tetragonella aerandipidis. This is the stingless bees, and a very small foraging range, a very foraging range around 200 meter to 300 meter. But again, the work is already going on, and a lot of work has been done. And we found that this can be a very good pollinator, efficient pollinator for protected environment, for greenhouses, for net houses, the crops like chili or capsicum or the cucurbitaceous, which are monoecious in nature, not the parthenocarpic cucumber. So this is very important. So these five species are overall very important for this country in India for agriculture, and maybe the two domesticated species. Why the honeybees are most efficient pollinator? Next, please. So the honeybees are the most efficient pollinators because of their body, their parts, especially modified to pick up the pollen grains. The pollen baskets are there. The presence of body hair exhibit, they can very easily exhibit flower consistency and fidelity, and then potential of long working hours, spatial communication system, micro manipulation of flower, which is very, very important for them for working and for making the pollination, efficient pollination. Then ability to maintain high population. This entirely depends upon the queen. If the dearth period is there, if there is less the deficit of food and water, then it will produce, certainly it will produce less population in terms of workers. Then adaptability to different agroclimatic conditions. As I already told that the Dorsata can sustain up to 50 degrees centigrade and up to 0 degrees centigrade along with Floria. So they are the very stress tolerant species along with other species of the pollinators or honeybees on this globe. Next, please. Next. Done, sir. Ready, mama. So I have already mentioned the specialties and the characteristics of these species. Apis serrana indica, which is indigenous in nature, it is a very efficient pollination, and the foraging range is around 1.5 kilometer to 2 kilometer, depending upon the availability of food. Means the crops having high quantum of nectar and pollens. So that depends upon the availability of food. So it can go up to 2 kilometers if the dearth period is there. Otherwise, 1 to 1.5 kilometer if there is no deficit in food. Then Apis mellifera, if there is a deficiency of food, if the dearth period is there, it can go up to 2.5 kilometer. Otherwise, 1.5 to 2 kilometer, very easily it is going. And both are very efficient pollinators. And they are in domestication in northern India, central India. The main species is Apis mellifera, whereas Serrana indica is in beekeeping in coastal regions, east coast, northeastern states, the hilly tract of the country, Uttarakhand, Himachal Pradesh, J&K, southern parts of the country, Kerala, Tamil Nadu,
So these states are having, or West Coast, the Serena Indica, Apis dorsata, already mentioned that under dearth period, under the deficit of food and water, it can go up to 5 kilometers. But when there is no deficit of food, then it is usually going 3 to 4 kilometers very easily, and very efficient pollinator on this earth. And really, it is a rock bee, and it can tolerate the temperature more than 50 degree. And thereby it is surviving in Jaisalmer, in Barmer, in Nagaur, in Jodhpur, and in several regions of Gujarat. And it can also sustain at 0 degree or -2 degree centigrade without any problem. And it is the most efficient pollinator. Then the little bee, Apis gloria, the foraging range is around 800 meter to 1000 meter, 1 kilometer. So under stress conditions, under deficit conditions, it can go up to 1 kilometer. Otherwise, 600 to 800 meter, very easily it is going. And it is making its comb, the hive, in the grasses, in bush, in the bougainvillea or other bushes. So it is a very efficient pollinator for arid and semi-arid regions. So now we are targeting, can we do the domestication of this species Apis floria in this country so that it can be used, the third species, as a third species for beekeeping in arid and semi-arid regions of the country. Next, please. Next. The pollinators, mainly the honeybees in crops, they stimulate germination of the pollens on stigma of the flowers, mainly increase viability of the seed embryo and in plants, then more nutritive and aromatic fruits are formed, shape in case of either the bell pepper or sweet pepper or apple, whatever crops are there, they are directly related to the level of pollination. If efficient pollination is there, if there is no deficit of pollination, then really we can attain the normal, the optimum size and quality of the fruits and shape of the fruit. Then it increases the vegetative mass and faster growth of the plants that also help in this manner. Then increase number and size of the seeds in the several research have been done, and we have recorded that increases fruit set and reduces the fruit drop in fruit crops and also in several vegetable crops. And you might have seen such incidences in cucurbitaceous vegetables and several fruit crops that if deficit of pollinators is there, then there is a fruit drop and less fruit set is there. And if there is no deficiency of pollinators, honeybees or another pollinators, then there is no problem. Then increases the nectar production in nectaries of the flowers. This is very important role being played by, and ultimately it increases the yield and quality of the crops in various terms. Next, please. Next. Next. Yeah, done, sir. Please wait. So, when we see the economic value of pollination, first, what is the role of honeybee? The primary role or primary work of honeybees is pollination in agriculture. And then the byproduct we are getting honey, royal jelly, venom, wax, propolis and others. So many byproducts we are getting. The pollens also as a byproduct we can collect. But the main economic value being performed or being done by the pollinators or honeybees is pollination. So how much they are doing? What is their contribution? The contribution is 1,12,000 crores. So it is 8.7% of the total agriculture value being contributed by the agriculture in the country. And let me explain here itself along with the economic value. At Puja, there is a lot of noise in between. Kindly don't create any disturbance. So can we ask the participants to mute themselves, please? So yes. Let me explain here itself. Due to deficit in pollination across the regions, there is loss in the agriculture yield and quality, and the total losses have been calculated up to the tune of 15,000 crores to 20,000 crores annually. So this is the losses. So what is the present status and what was the status in 2000? You can see that in 2000, hardly the country was producing 10,000 metric tons of honey.
But last year, the honey production has reached 1,22,000 metric ton, and there is a very good quantum of export also. Next, please. So the situation, there is a very significant improvement in this area of beef cooking. Dr. Pooja, you can ask somebody. Yes, sir. He's opening the doors, and Kindly keep your mics off. It's my humble request to all the participants that don't create any disturbance. Ridhima ma'am. Yes, ma'am. Keep your mic off. Statistics of honey production. Dr. Pooja, again the PPT has gone. Yes, Dr. Ridhima. Sir, wait for a while. Yes. So already Dr. Pahil has presented this data that presently we have around 32 to 35 lakh beehives across the country in different regions, different seasons of both the domesticated species, that is Bellifera and Cirana indica. And we have 2.5 lakh. Next, please. Next. Yes, we can stay here. So already this is honey production. Back, please. Back, please. So please hold here. Then we have export of around 60,000 metric ton to 65,000 metric ton, which has given a foreign exchange value of 768 crores in 18-19, during 18-19. So direct use in medicine 80%, Ayurveda and pharmaceuticals 10%. So this is all already mentioned by Dr. Pahil, that in India per capita consumption is hardly 30 grams. And in European countries, the consumption is 1 kg to 1.5 kg. And even in some countries, it is 2 kg per annum. So the major importers are US and Germany and Middle East countries from India. So overall, we have 2.5 lakh beekeepers in the country, which are doing the job of beekeeping by using Mellifera or Cirana indica. Next, please. Next slide. Next slide, ma'am. So, lot of research and developments have been done in case of honeybees and pollinators, not related to honey and byproducts, but basic research related to pollinators, efficiency of pollination, genetic stock. So, research work has been done, which has shown that increase in economic yield due to insect pollination in mango 44 to 75%, coriander around 350%, being a highly cross-pollinated crop. In fennel, again, very high level. In cucurbitaceous vegetable, in sesame, in brassica, in pigeon pea, in brinjal, in case of cucumber, monoecious cucumber. And also, the income of farmers have been increased due to the interventions and due to these all research and achievements. So role of pollinators in analyzing in yield of the crops have been quantified in 14 crops by the AICR fish system, and it has been included in the POP of the crop. Now next, please. Next, go fast now. So back, just a little bit back. So back, one more back. So role of pollinators, next please, if the slide is next only. So then, a lot of work has been done for production of genetic stock, a good quality genetic stock,
in terms of queens and others, to which is being provided to the beekeepers or bee breeders. And this is, you can see here how much the quality queens have been produced by different centers, and new wooden hives have been developed and evaluated for their suitability in rearing the stingless bees in different agroclimatic conditions of the country. Next, please. Next. Then the developed low cost technologies for conservation of soil dwelling, wood dwelling, this bees, and also for the others, reduction in colony losses due to absconding and swarming by 80% in case of Serrana indica, and developed integrated management strategies for prevention of absconding in Serrana indica. So lot of work has been done under AICRP. I'm not presenting each and every one, but I have taken some of the slides from the AICRP work which has been done in last 20, 30 years in the country. Next, across these centers. Next. Next. So technologies have been done, like pollen substitutes have been developed and evaluated for their acceptance to and colony performance, characters of Apis mellifera and Serrana indica. 5 and 6 frame Apis serrana colonies were designed and evaluated for urban beekeeping. Double queen rearing technology have been developed by Solan Center, then developed integrated management strategies for prevention of absconding in Serrana, standardized methodology for drone management in Apis serrana colonies, standardized queen rearing in Serrana indica. Double queen hive showed increased foraging activity in Serrana indica. So like this, and the work has been done, good work has been done by using stingless bees, two new stingless bee species, which have been found very efficient pollinators in this country in different crops. Next. Then 5 species of bumblebees have been collected from Himalayan region. Since we cannot import the bumblebee species available in Europe or in Mediterranean region due to biodiversity reasons of the country, then what we have done, we have collected indigenous bee by the Solan Center, and a very good work is going on, advanced stage work is going on. Then in future we can answer pollination management under protected cultivation of tomato or cherry tomato crops in the country. So lot of work has been done in research related to honeybees and pollinators, low temperature treatment of stored combs, and maximum average larval mortality of the greater wax moth have been done. So this all has been done. Next, please. Next slide. Next. Then number of colonies after research, that how much colonies we have to provide for different crops, commercial vegetable crops, seed crops. Actually, that depends upon the density of the crop stand, total number of flowers in each plant, size of flowers, duration of flowering. If a crop is having the duration of 15 days, it needs maybe for time being more colonies. But if the flowering duration like fennel, maybe 3 to 4 months, then it may need less number of colonies. If the size of the flowers is small and the number of flowers is more, then we may need more colonies. Then strength of the bee colony. So what is the strength in terms of workers, 20,000 or 30,000? So that also depends upon the strength of the colony. In general, 3 to 4 colonies of Apis mellifera per hectare in crops is recommended at bloom stage for sufficient pollination. But for considering the small size of Apis serrana indica, 4 to 5 colonies per hectare are recommended. In general, this is in general, whatever work has been done in last 20, 30 years in different crops, but we may recommend individual crop, the recommendation may be different. Next, please. Next, but it is a general recommendation. The work is going on by using syrphid flies as a pollinator and also as a biological control agent. It can do the job of pollination in cucurbitaceous vegetables in case of chili and capsicum, but it can also work as a biological control agent
for controlling the sucking pests like aphids, jessets, or white flies and others. So this work is already going on in different centers in the country, in southern part, in Coimbatore, or in Tamil, Kerala, and also in northeastern states on this the syrphid flies. Next, please. Then we are also, the centers are also doing the research work on by using Xylocopa, that is the carpenter bees. Can we use, if the bumblebees are not there, can the job can be performed by carpenter bees, Xylocopa, for pollination of tomato crop under protected environment? So, and other crops, the research work has been done that it has been found a very efficient pollinator in cucurbitaceous vegetables under open environment, and it can also do this job under the protected environment as well. As so now we are seeing that can the Xylocopa can work for pollination in case of crops like cherry tomato or not, but what is the role under greenhouses and under protected environment? So the management of pollination in vegetable seed crops is very important in this country, being since we have 10 million hectare area under vegetables and a large area under fruit crops also, seed spices also, medicinal crops also, plantation crops are also there. But I am talking about here only about vegetables. Individual crop may vary their requirement of bee colonies depending upon the duration and the size of the flowers. Vegetables, where the CMS or SI system is used for hybrid seed production, added pollination is very much required. And generally 4 to 8 colonies of good strength are needed for 1 hectare for the commercial crop cultivation. But for seed crops, the requirement may be different. So keep colonies near the plants to be pollinated, and colonies may be distributed evenly to all over the field. And like this, honeybees can play if there is a good management of pollination. Really, we can harvest the vigorous seeds and quality seed, and we can harvest the highest yield potential of the seed crops, either the hybrid seed crops or either the OP seed crops. Then there are research gaps in this country. What are the research gaps? By now, increasing demand of quality nucleus stock across the country in different regions of Mellifera and Serrana Indica. Since the number of beekeepers are increasing every year, so it is our bound duty of the centers to provide the highest quality nucleus stock of both these species, Mellifera or Serrana, to the bee breeders. The need of detailed studies on population dynamics of honeybees and other pollinators in the country, need of exploration and promotion of use of potential native pollinators for pollination of the crops grown under protected conditions. I have already discussed that pollination management under protected environment like tomato, cherry tomato, or other crops is very important. So that is required to be addressed in future. Need to enumerate the role of pollinators in newly introduced crop like kiwi or maybe other crops. So many crops have been introduced very recently, which when we can say underutilized crops also. So pollination management is very important for these crops also. So this is this gap you have to fill. Then there is a need to develop and disseminate good beekeeping management practices, which Dr. Amit may be covering for large scale adoption by the beekeepers. Need of development of technologies for value addition. Dr. Amit may be talking on this aspect. Development of integrated pest and pollinator management strategies for the crops which are pollinated by the insects. Then novel and low cost strategies for conservation of native pollinators. How to conserve? We have to go with the pollinator gardens. Very recently at Panthnagar, a pollinator garden has been developed in 40 acres. Exclusively pollinator garden have been developed first time in the country under AICRP. So we are required to develop large number of pollinator garden. Now Punjab state is going to develop in Ladowal a pollinator garden maybe in more than 20 acres. The director of horticulture has discussed with me. So that is a requirement. So presently, what are the challenges in honeybees and pollinators in the country? The major challenges are indiscriminate use of insecticides and especially the neonicotinoids. This is a major challenge. Habitat loss, nesting sites, as well as foraging plants. So this is a very major challenge. Climate change and potential mismatches in blooming period
and this directly related to beekeeping, bee activity. Then year-round maintenance of colonies of Mellifera or Serrana Indica, which are the best migratory routes. Doctor, maybe my next speaker will be discussing on this issue, because I have visited his center, and during the summer season, although it was a holiday, but I could not find any colony of honeybee on that center during that period. Maybe they have migrated from that center to other places. So which are the best migratory routes once the winter crops are over in the northern plains of the country, maybe Alwar, maybe Bharatpur, maybe Rewari, maybe Mahendragarh, maybe Bundelkhand region. So where to migrate? Ambala, Kurukshetra, Yamuna Nagar, and beyond Yamuna Nagar or Ambala, where we should take to Kullu Valley, and after Kullu Valley, where we should take the colonies of Mellifera and others. So this is a very major challenge. We do not have a very efficient and very perfect or the best migratory routes for migration of Apis mellifera, which likes migration. Apis Serrana Indica usually like the stationary mode. So then rapid decline in population of Floria and Dorsata. Yes, this is very important. Since the entire agriculture of arid and semi-arid region is dependent upon these two wild species, and we are only concerned, if we are only concerned about Mellifera and Serrana Indica, this is not going to fulfill our requirements. So our major concern should be there, that we should also maintain the population of wild species like Floria and Dorsata, on which the agriculture of arid and semi-arid region is highly dependent. So this is a major concern. We should maintain the population either in any, maybe due to several reasons, due to different reasons. Then pollination management in crops under protected conditions. We are already working and research work in advanced stage at Solan by using the bumblebees and carpenter bees, stingless bees, even Sirford flies are being tried to perform this job of pollination. Then incidence of new disease and virus, maybe Varroa mites, by now we have not seen in the country, but and associated virus diseases in case of honeybees, the domesticated one, maybe the wild one also. To develop pollination services as a business or agriculture service sector, like the European countries, it is happening in Mediterranean region, in US, in South Africa, in Australia. This honey bee keeping is not done for the just for extraction of honey or byproducts. This is being done as a service sector for agriculture. So can we do in India? How much time it is going to take? Then domestication of Apis floria. Can we do the domestication of Apis floria for pollination management or beekeeping purposes in arid and semi-arid region? So these are the major challenges by now. And lastly, in conclusion, I can say that transformation from subsistence system to commercial agriculture poses new challenges for improving and maintaining the productivity and quality, and that entirely depends on honeybees and pollinators. So consequently, the need of ensuring pollination, particularly through conserving the native pollinators and incorporating managed crop pollination, is now very much important, and it has increased. Need to augment alternative native pollinators across the regions, then creation and awareness, not only in common men, in our students, in for conserving the pollinators across the country, not only in rural areas, but also in the urban areas, it is very equally important. Then we should sensitize the planners about the pollinators' inclusion in national policy and their role in improving livelihood. We have to develop more pollinator gardens and an alternative perception to beekeeping, that is to promote beekeeping primarily from crop pollination with honey and other products as by value addition also. Then integrated pesticide pollination approach is needed, as pollination is an essential input in agriculture in the country, across the globe also. Then we have to increasing plant biodiversity around agriculture farms and orchards to provide succession of nectar and pollen yielding flowers during the different parts of the year, different seasons of the year. So this is overall. So now I am closing the presentation here, but I would like to request the students
that they can ask questions now. Honeybee जो species होती है normally दो तरह की होती है, एक तो जिसको हम बोलते हैं wild bees और दूसरा होता है domesticated bees. जिसको हम domesticated bees बोलते हैं उनमें हम क्या करते हैं कि उनको एक उनके लिए एक box design किया जाता है domesticated bees के लिए और उनको hidden cavities like करते हैं hidden cavities उनको अंधेरा पसंद है. अच्छा थोड़ा कैमरा जो है ना वो आप थोड़ा अभी मैं अपायरी तक जा रहा हूँ, एक बार अपायरी तक. ठीक है, कोई बात नहीं, please continue. मैम मेरी आवाज ठीक से सुन पा रहे हैं आप? हाँ जी सर, वॉइस इज क्लियर. ओके मैम अपना वीडियो ऑफ कर लो, फिर सर का लार्ज स्क्रीन पे आ जाएगा. ओके ओके मैम. मैं आप सभी को अभी हमारी जो सेंटर की आईबीडीसी रामनगर की जो अपायरी है वहां पे लेके जा रहा हूँ. अपायरी एक ऐसी जगह होती है जिसमें अपायरी उसको बोलते हैं जहाँ पे मधुमक्खी के बॉक्स रखे हुए हों, जिसमें मधुमक्खी की कॉलोनियां रखी हुई हो. अब मधुमक्खी है ना, आपने देखी होगी, एक तो ओपन में लगती है, ओपन में जैसे डोर सेटा है, बंद करवाना पड़ेगा. एक तो कर देंगे बोलते ही कर देंगे. हेलो, एक सर होता है डोमेस्टिकेटेड बीज और वाइल्ड बीज. वाइल्ड बीज को ओपन में रहना पसंद होता है और डोमेस्टिकेटेड बीज को क्लोज कैविटी पसंद करते हैं. तो पहले ये जो मधुमक्खी है पेड़ के खखोड़े में लगती थी, किसी पीपे में लग गई, किसी बक्से में लग गई. तो उसमें हमने जैसे किसी इंटेलिजेंट इंसान ने देखा कि क्यों ना मैं इसको एक बॉक्स में डाल दूं. बॉक्स में डाल के उसने कुछ फ्रेम लगाए, फ्रेम लगा लिए तो उस फ्रेम को हमने रीयूज करना स्टार्ट कर दिया. जब फ्रेम को रीयूज करना स्टार्ट किया तो हमने सैर निकालना शुरू किया. अब आप सभी को अपायरी दिख रही है? यस सर, विजिबल. मैडम बीच बीच में थोड़ा रिस्पॉन्स देते रहे स्टूडेंट भी, तो फिर मुझे लगेगा कि मतलब मेरा मैसेज ठीक जा रहा है. आप जो देख पा रहे हो ये अपायरी है. अपायरी वो जगह जहाँ पे मधुमक्खी के बॉक्स रखे हुए हैं. एक सर, जब हमारे कंट्री में हमने इटली कंट्री से एपिस मेलिफेरा को जब इंपोर्ट किया था ना, तो हमारे जो साइंटिस्ट स्टाफ है और जो एक्सटेंशन एक्टिविटीज है उन्होंने उतना रोल प्ले नहीं किया. क्योंकि आप जब भी कहीं भी रोड के सहारे घूमते हो देखते हो तो आपको जो मधुमक्खियाँ है सिंगल सिंगल चैम्बर में दिखती होंगी, उसमें आपको डबल चैम्बर नहीं दिखते होंगे. जो ऊपर वाला चैम्बर होता है, ये जो इसके ऊपर वाला जो चैम्बर है इसको बोलते हैं सुपर चैम्बर. सुपर चैम्बर में सर क्या होता है, जो एक्स्ट्रा हनी होता है ना बॉक्स का, वो इसमें रिजर्व होता है, इसमें स्टोर होता है, उसको हम निकाल सकते हैं उस शहद को. और जो नीचे वाला चैम्बर है होता है इसको बोलते हैं हम ब्रूड चैम्बर. ब्रूड चैम्बर में जो ब्रूड की एक्टिविटीज होती है वो होती है, जैसे अंडा, लार्वा, प्यूपा, क्यून उसमें एगलिंग कर रही है, पोलन स्टोर हो रहा है. ऊपर भी थोड़ा बहुत पोलन स्टोर होता है, लेकिन मेनली जो हनी स्टोर होता है इसको बोलते हैं स्टोरिंग चैम्बर फॉर हनी. अब ये जो नीचे आप देख पा रहे हो ये बॉक्स का जो है प्लेटफॉर्म है, जैसे हवाई जहाज लैंड करती है ना बिल्कुल, तो उसको हवाई पट्टी की रिक्वायरमेंट होती है. मैडम बैकग्राउंड में नॉइस तो नहीं आ रहा आपको? हेलो ठीक है, प्लीज कैरी ऑन सर. ये जो प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म जस्ट लाइक एरोप्लेन लैंड करता है उसको हवाई पट्टी की रिक्वायरमेंट होती है, उसी तरह मधुमक्खियों को प्लेटफॉर्म की रिक्वायरमेंट होती है. तो इस पे मधुमक्खी जब बाहर से पोलन लोड लेके आती है, नेक्टर लेके आती है, प्रोपोलिस लेके आती है, वाटर लेके आती है, तो उसको लैंडिंग के लिए यहाँ पे प्लेटफॉर्म चाहिए और इस पे लैंड करके ही गेट के अंदर जाती है मधुमक्खियाँ. और अब आपने जो थोड़ा अगर आपको दिख रहा होगा तो मधुमक्खियाँ कुछ गेट पे हवा करती रहती है. वेंटिलेशन बहुत ही जरूरी है हर स्पीसीज के लिए, तो ये ऐसे ही हवा फेंकती रहती है, जैसे हमारे घरों में फराटा फैन लगा होता है ना, उसी तरह मधुमक्खियाँ बॉक्स के अंदर हवा फेंकती रहती है ताकि वहाँ पे अंदर ज़्यादा गर्मी ना हो. और मधुमक्खियाँ इसके साथ साथ क्या करती है, जब बाहर जैसे लू चलती है ना तो हम घरों में कूलर यूज करते हैं. हमारे कूलर का काम क्या है, जो उसके साथ साथ थोड़ा मॉइस्चर फेंकना. तो उसी तरह मधुमक्खियाँ अपने बॉक्स में जो फ्रेम होते हैं कॉम्ब्स, उनके अंदर थोड़े थोड़े वाटर के ड्रॉपलेट्स डाल देती है और बाहर से हवा करती है, तो
तो बॉक्स के अंदर थोड़ा जो मॉइस्चर कंटेंट थोड़ा इंक्रीज हो जाता है, बिल्कुल ड्राई नहीं रहता। इस हाइव के अंदर जो टेम्परेचर होता है वो 32 to 34 डिग्री सेल्सियस होता है। हाइव का जो टेम्परेचर होता है ब्रूड रीयरिंग एक्टिविटीज के लिए चाहिए। अगर बाहर 5 डिग्री टेम्परेचर भी होगा ना तो अंदर आपको 34-32 के आसपास ही टेम्परेचर मिलेगा। इसको बोलते हैं सर टॉप कवर। ये जो होता है इसको बोलते हैं टॉप कवर। टॉप कवर का काम क्या होता है कि बॉक्स के ऊपर बारिश गिर रही है, सनलाइट गिर रही है, तो उसको रोक पाए, बॉक्स के अंदर डायरेक्ट सनलाइट है, वाटर है, ना जा पाए। इसके ऊपर मेटल की सीट लग रही है, ये जो मेटल की सीट है ये वाटर को और उसको सनलाइट को डायरेक्ट जाने से रोकती है। अब इसके नीचे लगा हुआ है ये, इसको बोलते हैं इनर कवर। इनर कवर का काम क्या होता है, इसको हम माइग्रेशन नेट की तरह भी यूज कर सकते हैं, स्क्रीनिंग नेट। इसके अलावा हम ये बॉक्स के लिए हिडन कैविटीज बनाने में भी हेल्प करता है। इसके नीचे ये आपको दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं प्रोपोलिस सीट। आपको दिख रहा है ठीक से? Yes, अगर आपको प्रॉब्लम हो ना, अगर आपको प्रॉब्लम हो इस चीज से कि लाइव में थोड़ा कम दिख रहा हो, तो मैं जाके डेस्कटॉप पे स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है सर, विजिबल प्रैक्टिकली। ये स्टूडेंट का थोड़ा इंटरेस्ट बने ना, उसी चक्कर में मैंने स्टार्ट किया है लाइव आपके लिए। ये जो हाँ जी सर, मधुमक्खियों ने प्रोपोलिस क्यों भरा, इसमें सबसे पहले जैसे बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन होना चाहिए। प्रोपोलिस इसलिए भरा क्योंकि ये जाली है, इसके अंदर से पोर्स है बहुत सारे और इन मधुमक्खियों को हिडन कैविटीज पसंद है, तो मधुमक्खियों ने इसके अंदर प्रोपोलिस फिल करना स्टार्ट कर दिया क्योंकि इन्हें तो अंधेरे में रहना पसंद है। इस प्रोपोलिस को हम निकाल सकते हैं, इसकी मेडिसिनल वैल्यूज है, इसके अलावा इसकी कॉस्मेटिक वैल्यूज है। ये जो प्रोपोलिस है, जैसे इस सीट को मैं यहाँ से हटा लूंगा और इस सीट को जो हमारा डीप रेफ्रिजरेटर होता है ना उसके अंदर इसको डाल देंगे। जब उसके अंदर इसको डालेंगे, हेलो सर, उस सीट का नाम क्या बताया जो ऊपर सीट है सर, जाली जैसे। बेटा आपके जो भी क्वेश्चनिंग है आप लास्ट में पूछना, पहले सर को डेमोंस्ट्रेट करने दो। हैव एनी क्यूरी आस्क इन द लास्ट, कीप योर माइक। ये प्रोपोलिस सीट है, इसको हम डीप फ्रीजर में डाल देंगे। डीप फ्रीजर में डालने से ये प्रोपोलिस सीट हार्ड हो जाएगी और हार्ड होगी ना तो प्लास्टिक होता है थोड़ा श्रिंक हो जाता है। प्लास्टिक श्रिंक होगा तो प्रोपोलिस अपनी जगह से हट जाएगा और हम इस प्रोपोलिस को कलेक्ट कर पाएंगे। और इस ये अभी जो इंडियन मार्केट में 2000 रुपीज पर केजी के हिसाब से बिकता है रॉ प्रोपोलिस, लेकिन जब हम जैसे फॉरेन की बात करते तो वहाँ पे बहुत हाई रेट में बिकता है। अगर हम इसको प्रोसेस करके इसके शैम्पूज है, क्रीम्स है, बॉडी लोशन है, वो सब बनाए तो बहुत अच्छा रहेगा और बहुत हाई वैल्यू कर सकते हैं। अब इसके अलावा आपको बॉक्स के अंदर एक और दिख रहा होगा, इसको बोलते हैं प्लास्टिक का फीडर। हाँ जी सर। मैडम एक मिनट के लिए होल्ड करना, बाहर बैकग्राउंड में नॉइस आ रही है, मैं उसका एक बार स्टॉप करवाता हूँ, एक सेकंड के लिए होल्ड करना। ओके सर, ओके। होल्ड करने आप ये फोटो दिखा। यस डियर स्टूडेंट्स, यू जस्ट नोट डाउन द इम्पोर्टेंट पॉइंट्स and if you have any yes, query ma'am. Then ask in the last. Okay, first let him demonstrate okay, and listen carefully. Okay ma'am, okay ma'am. ये जो होता है इसको बोलते हैं फीडर। फीडर में हम क्या करते हैं, मधुमक्खियों को ऑफ सीजन में फीड देते हैं। ऑफ सीजन में फीड कैसे देंगे, चीनी और पानी का घोल बना लेंगे, जैसे 50% चीनी 50% पानी। 5 किलो चीनी लिया और 5 किलो पानी लिया और दोनों को घोल लिया। घोल के इसके उस घोलने के बाद उस पानी को हम गर्म भी करते हैं एक बार के लिए। गर्म करने के बाद जब वो ठंडा हो जाता है तो फीडर के अंदर उसको हम डाल देते हैं। और जब भी फीडिंग करते हैं ना तो फीडिंग हमेशा शाम के टाइम में करनी चाहिए। शाम के टाइम से करने से क्या होता है कि रोबिंग नहीं होती, मतलब चोरी नहीं होती, बॉक्स एक कॉलोनी दूसरी कॉलोनी के अंदर चोरी नहीं करती।
तो इस फीडर में क्या होता है, स्टेप्स लगे होते हैं, बारीक बारीक लाइनें होती है। पहले जो फीडर आते थे ना उनमें स्टेप्स नहीं होते थे, लाइन नहीं होती थी, तो फिर मधुमक्खियां उसमें डूब डूब के मरती थी। लेकिन अब जो फीडर आ रहे हैं इनके अंदर लाइन्स है, लाइन्स की मदद से मधुमक्खियां डूबती नहीं है। अब भी इस फीडर के अंदर मधुमक्खियां जैसे वेट कर रही है कोई हमारे लिए फीड लेके आए। अभी फ्रेम दिख रहा है आपको ठीक से? यस सर। ये जो फ्रेम दिख रहा है ना इसमें ये ड्रोन्स है। ऑफ सीजन में ड्रोन जल्दी से दिखते नहीं है, लेकिन जो सुपर कॉलोनी होती है उनमें ड्रोन दिखते हैं, क्योंकि इनमें खाने के लिए प्रॉपर फूड होता है, तो यहाँ पे ग्रो करते रहते हैं ड्रोन्स। और ये जो ऊपर ऊपर जो आपको सील्ड दिख रहा है ना इसको बोलते हैं सील्ड हनी। नीचे ये ओपन में रखा हुआ है। इस कॉलोनी में बहुत ही हेल्दी ड्रोन है। सर वीडियो इज नॉट विजिबल अमित सर। एक मिनट मैम। मैडम कैमरा रोटेट नहीं हो रहा, कैमरे में थोड़ा प्रॉब्लम आ गया। अभी मैं डेस्कटॉप पे कर देता हूँ मैडम, ये तो मैंने दिखा दिया स्टूडेंट्स को। ओके सर। जब भी हम हाइव को चेक करते हैं तो उसके लिए हमें वेल ड्रेस होके जाना होता है, जैसे फुल बाजू की हमें शर्ट पहननी है, नीचे शूज डालने हैं। शूज इसलिए डालने होते हैं क्योंकि जब भी हम अपायरी में जाएंगे तो हमें स्नेक्स का भी डर होता है कि कोई सांप वगैरह बॉक्स के नीचे ना बैठा हो, ढक्कन के ऊपर ना बैठा हो, तो इसलिए हमें फुल ड्रेस होके जाना होता है। और कभी भी रेड कलर के, येलो कलर के, ब्लैक कलर के कपड़े पहन के अपायरी में नहीं जाना चाहिए बॉक्स को चेक करने के लिए। उससे क्या होता है कि मधुमक्खियां ज्यादा एक तरह से इरिटेट हो जाती है। ब्राइट कलर है ना, ब्राइट कलर की वजह से। हाँ जी मैम, ब्राइट कलर। इसके साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि जब भी अपायरी में जाए, अगर गर्मी का टाइम है, बहुत ज्यादा गर्मी पड़ रही है, तो हाइव्स को सुबह शाम ही मॉनिटर करें, सुबह शाम ही हाइव्स को इंस्पेक्शन करें। और जब सर्दी का टाइम होता है तो हमें आफ्टरनून में भी इसको चेक करना होता है। इसके अलावा मधुमक्खियां हमें दो तीन खास प्रोडक्ट देती है, जैसे पोलिनेशन सर्विसेज हम भी मधुमक्खियों से ले सकते हैं। इसके अलावा शहद मिलता है, पोलन मिलता है, प्रोपोलिस मिलता है, और इसके अलावा हमें बी वेनम मिलता है, रोज जेली मिलती है। जो पोलन होता है, पोलन मधुमक्खियों के लिए प्रोटीन का काम करता है। प्रोटीन जैसे हमें प्रोटीन मिलता है मिल्क से, फिश से, एग से, दालों से, इसी तरह मधुमक्खियों को प्रोटीन मिलता है पोलन से। और मधुमक्खियों को कार्बोहाइड्रेट मिलता है नेक्टर से। नेक्टर मतलब हनी। हनी इज मेजर सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट, मिनरल्स, विटामिंस, एंटीऑक्सीडेंट, ट्रेस एलिमेंट्स, तो हनी से हमें ये सब मिलता है। और जो प्रोपोलिस होता है, प्रोपोलिस से बी कीपर्स एक्स्ट्रा इनकम जनरेट कर सकते हैं कि ऑफ सीजन में अपना प्रोपोलिस लगा लिया जब भी उसके पास टाइम हो, क्योंकि प्रोपोलिस के लिए जो इसकी सीट होती है वो 70 से 80 रुपए के आसपास आ जाती है। और हम इस सभी बॉक्सेस के ऊपर लगा सकते हैं उसको, और बाद में उसको डी फ्रीजर में डाल के और नेक्स्ट डे उसको एक्सट्रैक्ट करके पूरा प्रोपोलिस भी बेच सकते हैं। और हम चाहे तो उसको जैसे उसका कॉस्मेटिक यूज के लिए शैम्पू, बॉडी लोशन वगैरह बना के भी उसको सेल कर सकते हैं। अब आपने देखा होगा का जो सैप होता है उसके थ्रू ट्रांसफर करती है, उसके सलाइवा के थ्रू, लेकिन मधुमक्खी ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं करती। अब आपने देखा होगा, अभी समझ पा रहे हो सभी ठीक से मेरी आवाज? हेलो। यस सर। और मधुमक्खियां हमें डंक भी मारती है। डंक से बचने के लिए हमें क्या करना होता है, प्रॉपर ड्रेस पहन के जानी है। उसके अलावा जब भी एक पर्टिकुलर इन्वायरमेंट है, जो बारिश हो रही है, ऐसा नहीं कि तभी हम बी बॉक्स को खोल देंगे, हमें तभी बॉक्स को नहीं खोलना, एक उसके लिए एडजस्ट
कर्स के एनवायरनमेंट उसके अकॉर्डिंग ही उसको खोलना। अभी आप दो मिनट का वेट करें, मैं लाइव उसमें पीसी में स्टार्ट कर रहा हूँ। इसके अलावा बीच में आप मधुमक्खी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है ना तो वो आप पूछ सकते हो स्टूडेंट्स या टीचर्स फैकल्टी मेंबर्स। यस सुपर कॉलोनी और सर सुपर कॉलोनी और क्या होता है सर ये इसके बारे में जो बताएं सर। सुपर कॉलोनी ड्रोन्स मींस उसमें इजीली फाइंड हो जाता है ये। सुपर कॉलोनी वो होती है जिसमें हम रूट चैम्बर के ऊपर एक चैम्बर लगा देते हैं। अगर सुपर चैम्बर से हम पोलिनेशन कराते हैं तो ज़्यादा बेटर क्वालिटी का पोलिनेशन होता है। अगर हम तो ज्यादा बेटर क्वालिटी का शायद स्टोर होता है और कलेक्ट होता है। और दूसरा भी कुछ होता है क्या सर? दूसरा मैं बताऊंगा एक मिनट आपको वेट करूंगा। ओके सर। आपने देखा होगा ह्यूमन बीइंग पर न्यूक्लियर फैमिली असंतुलन फैमिली छोटा परिवार सुखी परिवार। लेकिन मधुमक्खी के केस में क्या होता है जितना बड़ा परिवार उतना बड़ा उतना खुशहाल परिवार। क्योंकि मधुमक्खियों में 99% वर्कर होते हैं, 1 क्वीन होती है और 1% ड्रोन होते हैं। 1% का मतलब फ्यू हंड्रेड ड्रोन्स। जैसे एक बॉक्स में मान लिया 1,00,000 मधुमक्खियाँ है तो उसके अंदर 99,000 वर्कर्स हो गए, 1% 1,000 के आसपास ड्रोन हो गए और उसमें 1 क्वीन हो गई। और हम हर साल क्वीन को रिप्लेस करते हैं। हर साल क्वीन इसलिए करते हैं क्योंकि कमर्शियल बी कीपिंग में हमें जो क्वीन है वो ज़्यादा विग्रस थी, ज़्यादा एग्स देने वाली चाहिए, उसमें बीमारी वगैरह ना आए। इसके अलावा हम क्या करते हैं क्वीन की जो लाइफ साइकिल होती है वो 2 से 3 साल होती है, लेकिन हम उसको हर साल उसको रिप्लेस करते रहते हैं। और जो वर्कर बीज होती है उसकी जो लाइफ होती है वो 60 से 65 दिन होती है। ठीक है, अगर हम सुपर क्वालिटी का शहद निकालना चाहते हैं तो हमें सुपर चैम्बर से ही शहद को निकालना चाहिए। बी कीपिंग के लिए जो सूटेबल इन्वायरमेंट होता है वो होता है डाइवर्सिफाइड एग्रीकल्चर। डाइवर्सिफाइड एग्रीकल्चर का मतलब ये है उसमें हमने जो ऑर्चर्ड भी लगा रखे हैं, मतलब बाग भी लगा रखे हैं, सब्जियां भी लगा रखी है, ऑयल सीड क्रॉप भी लगा रखी है, वेजिटेबल्स भी ग्रो कर रखी है। तो उन सब चीज़ों से क्या होता है हमारे पोलिनेटर्स को शेल्टर मिलता रहता है। अब हम प्रेजेंटली क्या करने लग गए, मोनोक्रॉपिंग हमारे कंट्री में करने लग गए। मोनोक्रॉपिंग कंटिन्यूली पैडी पैडी ग्रो किया, वीट ही वीट ग्रो किया, इन सब से मधुमक्खियों को पोलन नहीं मिलता। जब पोलन नहीं मिलता उसके बाद हम क्या करते हैं, हम क्रॉप को डैमेज कर देते हैं, एक तरह से उसको बर्न करते हैं। पैडी हार्वेस्ट किया उसको बर्न कर दिया, पैडी हार्वेस्ट किया उसको बर्न कर दिया, फील्ड को जो भी उसका रेजिड्यू जो बचता है ना, तो उससे क्या होता है हमारे जो पोलिनेटर्स के जो नेस्ट होते हैं छोटे छोटे कहीं पे मधुमक्खियां लग रही है। इसी तरह हम गन्ने के खेत को जला देते हैं, गन्ना हार्वेस्ट किया शुगर केन उसके बाद उसको जला दिया। तो इन सब चीज़ों से जो हमारे पोलिनेटर्स हैं उनकी डेथ होती है। इसलिए हमें डाइवर्सिफाइड जो एग्रीकल्चर है उसको हम प्रमोट करना चाहिए, कम से कम हमें पेस्टिसाइड हमारे फील्ड में डालना चाहिए। एक मैं बात बोलो इंडिया में सर, यस सर बोलिए, इंडिया में सर सबसे ज्यादा सर कौन से वैरायटी का सर बी कीपिंग में किया जाता है सर, कौन से बीज को लिया जाता है? इंडिया में दो ही तरह का बी कीपिंग किया जाता है, एक तो मेलिफेरा का एपिस मेलिफेरा जिसको हमने इटली से इंपोर्ट किया है, सोनिया जहाँ से सोनिया गांधी हमारे आए थे उधर से इटली से ही हमने एपिस मेलिफेरा को इम्पोर्ट किया है। जो एपिस सेरेना इंडिका है वो भारतीय मधुमक्खी जिसको बोलते हैं वो अपने नॉर्थ ईस्ट में साउथ साइड में ज्यादा मिलती है। एपिस मेलिफेरा को और एपिस सेरेना इंडिको को हम इसको रियर कर सकते हैं, इसको रीयूज कर सकते हैं इसके कॉम्ब्स को, इसलिए ये इकोनॉमिकली बेनिफिट करता है फार्मर को। जब भी आप जैसे गूगल पर भी देखते हो कि एड आती रहती है कि वाइल्ड हनी डायरेक्ट फ्रॉम फार्मर्स फ्रॉम वाइल्ड फ्लोरा, तो उसमें वो भी फोटो भी दिखाते हैं कि हमने जो एक बकेट लेके जाते हैं और पीछे वहाँ फॉरेस्ट में जाके हनी को हार्वेस्ट करते हैं। हनी हंटर्स उस कॉलोनी को पूरी कॉलोनी को डैमेज कर देते हैं। हनी ऐसे होता है कि जैसे एक जो छड़ी होती है ना बिल्कुल स्टिक, उसके अपर अपर साइड शहद होता है, उसके शहद ऊपर की साइड इसलिए होता है कि शहद बहुत भारी होता है। आपने जब भी आप देखना कि आपने कभी खुद से भी देखा होगा जो एक ड्रिंक करने की बोतल होती है ना उसमें जिसमें 750 ml ड्रिंक आती है उसमें जो शहद होता है वो 1100 से 1200 ml आता है। मैं आपको समझाने के लिए छोटा सा एग्जाम्पल दिया है कि मतलब शहद की डेंसिटी ज्यादा होती है, इसलिए मधुमक्खियां उसको स्टिक के साथ साथ ऊपर की साइड लगाती है ताकि वो शहद नीचे ना गिरे। और नीचे छत्ते में क्या होता है पोलन और उसके अलावा ब्रूड की एक्टिविटी, मतलब वो हमारा लार्वा प्यूपा वो आ गया उसमें अंडा आ गया,
इसके अलावा जब वो जो हमारे हनी हंटर्स होते हैं वो जब जाते हैं शहद के साथ साथ अंडे बच्चे लार्वे को भी उसमें थोड़ा बहुत क्रश कर देते हैं तो उसे वो अनहाइजीन हो जाता है, वो मतलब एक इथिकल प्रोसेस नहीं है हनी को हार्वेस्ट करने का, इसलिए हमें उन सब चीजों को अवॉइड करना चाहिए ताकि हमारे नेचर में जो पोलिनेटर्स है वो सर्वाइव करते रहे। वो उनकी इनकम का भी सोर्स होता है लेकिन वो धीरे धीरे वो एक्टिविटीज कम करने की रिक्वायरमेंट है। एक और मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ कि मधुमक्खियां जो है ये क्या करती है, जीन का फ्लो करती है डाइवर्सिटी में। जैसे हमारे पेड़ पौधे नहीं है जंगल में, हमारे जो एग्रीकल्चर की बायोडाइवर्सिटी है, हमारे वीड की जो फ्लोरा है खरपतवार के पौधे, उन पर मधुमक्खियां क्या करती रहती है, एक फूल से दूसरे फूल पे मंडराती रहती है। जब मंडराती रहती है एक फूल से, मधुमक्खियों को मालूम होता है कि कौन से फ्लावर ओपन होने का टाइम क्या है, इसीलिए हमारी फसलों की पैदावार बढ़ती है। और आपने देखा होगा जैसे एप्पल का जो ऑर्चर्ड होता है वहां पे पेड़ पोलिनेशन होता है, डॉक्टर साहब ने बताया था आपको एप्पल में पेड़ पोलिनेशन होता है। अब मैं आपको गुआवा का एग्जाम्पल ही देता हूँ, अगर गुआवा जो अमरूद का बाग है ना वहाँ पे मधुमक्खी के बॉक्सेस लगाए हुए हैं, तो एक तो मधुमक्खियां जो फूलों पे विजिट करती रहती है तो उससे क्या होता है हमारा फ्लावर ड्रॉप कम होता है, क्योंकि सही टाइम पे जाके मधुमक्खी ने उसका फर्टिलाइजेशन करा दिया, और सही टाइम पे फर्टिलाइजेशन करा दिया तो ज्यादा मात्रा में फ्रूट लगेंगे, उस फ्रूट का साइज बड़ा हो ज्यादा होगा, मतलब उसका वेट ज्यादा होगा, उसका कलर भी अच्छा आता है, टेक्सचर अच्छा होता है, और नो डाउट उसमें न्यूट्रिशन क्वालिटी भी इंक्रीज होती है। तो ये सब मैं बातें आपको कह ही नहीं रहा, इन पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट ऑलरेडी कंडक्ट हो चुके। अमेरिका में जो कैलिफोर्निया स्टेट है वहां पे क्या होता है पेड़ पोलिनेशन होता है, हजारों ट्रक दूर दूर से आते हैं, हजारों किलोमीटर की दूरी तय करके और वहां पे पेड़ पोलिनेशन कराते हैं, तो इससे वहां पे बहुत ज्यादा मात्रा में बादाम लगते हैं, तो ये एक तरह से बेनिफिट होता है पोलिनेशन का। और जब भी आप मार्केट से शहद खाते हो तो मैं जो शहद खाते हो ना उसमें जो नीचे जमा हुआ रह जाता है ना वो आपको लगेगा जैसे बूरा जम रही है या खांड जम रही है या चीनी जैसा कुछ जमा हुआ है, आप क्या कहते हो कि ये शहद ना बहुत ही बेकार है, अब इसमें स्मेल भी आने लग गई। जो नीचे जम जाता है ना 85% हनी की प्रॉपर्टीज होती है, इस वर्ल्ड में जितने भी शहद मिलते हैं 85% हनीज करते हैं क्रिस्टलाइज हो जाते हैं, क्रिस्टलाइज उनमें नेचुरल प्रॉपर्टीज है। अब हमारा जो कंट्री है ना ये बहुत ही हॉट कंट्री है, यहाँ पे बहुत गर्मी पड़ती है, तो हमें यहाँ पे जैसे सरसों का तेल होता है ना उसकी तरह सभी चीजें हमें तरल देखने की आदत हो गई, कि हम जो भी मार्केट से, अब घी तो है हमें पता है कि भाई घी क्या होता है जमता है, लेकिन हमारे जो फोर फादर्स है हमारे पूर्वज है उन्होंने हमें दो चीजें नहीं सिखाई, एक तो शहद का उन्होंने हमें बताया सिर्फ इसकी मेडिसिनल वैल्यू है, हनी इज द मोस्ट न्यूट्रिशियस फूड ऑन द प्लैनेट, ये इस धरती पे एक ऐसा फूड है जिसमें सारे तत्व मिलते हैं और बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है। इसके अलावा एक तो हमारे फोर फादर्स ने हमें ये नहीं बताया कि जो शहद होता है ये जमता है और इसके न्यूट्रिशन क्वालिटी होती है, क्योंकि घरों में जब भी शहद होता है तो बोलते हैं हमारे बच्चों को शहद खिलाना, जब बीमार हो जाए बच्चा तब शहद खिलाएंगे, तो उससे क्या होता है शहद इतना स्ट्रांग भी नहीं होता है कि कोई बीमार हो जाए जिसको छोटे बच्चों को निमोनिया हो गया और उसको ठीक कर दे, शहद से इम्यूनिटी बूस्ट होती है, बहुत अच्छा न्यूट्रिशन मिलता है, एंटीऑक्सीडेंट मिलते हैं, मिनरल्स विटामिंस मिलते हैं। और एक आप जब भी शहद खाओ ना तो प्रोसेस्ड हनी को आप डिस्कार्ड करो अपनी साइड से, क्योंकि प्रोसेस्ड हनी उसको बोलते हैं जो प्रोसेसिंग प्लांट में हीट हो के बार बार फिल्टर हो के आपको मिलता है, जो भी मार्केट में टॉप प्लेयर्स होते हैं वो ये काम करते हैं, जैसे डाबर आ गया, उसमें पतंजलि आ गया, बैद्यनाथ आ गया, ये जो टॉप ब्रांड्स है उन पे नीचे लिखा होता है प्रोसेस्ड हनी। एक बी कीपर के पास से आप खरीद सकते हो रो हनी वो होता है कि उसको हमने सिर्फ मसलिन क्लोथ से या सिंपल एक साफ सुथरे कपड़े से हमने उसको फिल्टर किया और आपको प्रोवाइड किया। रो हनी हमें कहाँ से मिलेगा, रो हनी हमें वहां से मिलेगा जहाँ पे सुपर चैम्बर लगे होंगे, सबसे बेटर क्वालिटी का रो हनी हमें वहां से मिलेगा, क्योंकि हमें हनी को प्रोसेस इसलिए करते हैं हम लोग क्योंकि हनी के अंदर मॉइस्चर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, ज्यादा मॉइस्चर होगा तो उसमें जो यीस्ट की एक्टिविटी जल्दी हो जाती है, मतलब वो फर्मेंट हो जाता है तो उसमें स्मेल आती है और वो जस्ट लाइक ड्रिंक हो जाता है, इसलिए उसको उसका मॉइस्चर का कंटेंट है कम कर देता है प्रोसेसिंग प्लांट में। इसके साथ साथ जो रो हनी होता है उसमें सारे जो न्यूट्रिशन वैल्यूज है, एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल्स, विटामिंस, नेचुरल शुगर नेचुरल ही रहती है उसमें, तो उसके बहुत सारे बेनिफिट होते हैं रो हनी के, तो रो हनी ही आपको खाना चाहिए, रो हनी जिसका आपको मार्केट में जहां से भी आपको ठीक मिले, किसी बी कीपर से मिले, किसी वेबसाइट से मिले, ठीक है। और आपके सवाल कुछ भी हो तो मोस्ट वेलकम है, आप सवाल पूछ सकते हो, मेरा वो सेटअप स्टार्ट नहीं हो रहा।
अब जो हनी बीज होती है वो हमारे जो प्लेनेट है हमारी धरती पे 85% प्लांट मधुमक्खी की वजह से मतलब बीज की वजह से एग्जिस्ट करते हैं हमारी प्लेनेट पे धरती पे। मोर देन 100 जो क्रॉप्स है वो डायरेक्टली बेनिफिट मिलता है उनको बीज से। और हमारा डॉक्टर जैसे डॉक्टर बलराज ने आपको बताया था कि 1/3 जो हमारा फूड है वो हनी बीज से पोलिनेटर से ही हमें आता है। तो ये बहुत ही मैटर हो गया ना हमारे लिए कि 85% हमारे जो इस धरती पे प्लांट्स है वो मधुमक्खी की वजह से एग्जिस्ट कर रहे हैं। मैडम नेक्स्ट स्लाइड। रिद्धिमा मैम, अब जैसे मैंने बताया था कि हनी बी की दो स्पीसीज होती है मेनली, एक तरह से मैं समझाने के लिए, एक होता है डोमेस्टिकेटेड बीज और एक होता है वाइल्ड बीज। वाइल्ड बीज जो ओपन में आपने लगे देखे होगी, जैसे घरों में जो छज्जे होते हैं दीवारों पे लग गए, पीपल पे लग गए, किसी बड़े प्लांट पे लग गए, डोर सेट स्पीसीज होती है उसको रोक बी भी बोलते हैं। एक छोटी जो स्पीसीज होती है उसको बोलते हैं फ्लोरिया, उसको स्मॉलेस्ट बी भी बोलते हैं। फ्लोरिया स्पीसीज जो है 5 से 10 फीट की हाइट तक लगती है, कई बार 15 फीट की हाइट तक भी लग जाती है। और जो सेरेना और एपिस सेरेना इंडिका और एपिस मेलिफेरा, इसको हम बॉक्स के अंदर रियर कर सकते हैं क्योंकि इनको हिडन कैविटीज पसंद करते हैं। मैम नेक्स्ट स्लाइड। जो अब मैं बताता हूँ थोड़ा लाइफ साइकिल के बारे में हनी बीज का। आपका बॉक्स के अंदर 3 प्रकार की कास्ट होती है, एक होती है क्वीन, ड्रोन, वर्क। क्वीन की जो लाइफ साइकिल होती है वो होती है 2 से 3 साल, जो वर्कर की होती है 60 से 65 दिन, और ड्रोन की भी 60 से 65 से थोड़ा ज़्यादा होती है, मतलब 70 के आसपास। मधुमक्खियाँ क्या करती है, जो इसमें बॉक्स के अंदर जो क्वीन होती है ना, क्वीन को एक तरह से एग लेग मशीन बोलते हैं, वो बस एग ही डालने का काम है उसका, और जो वर्कर होते हैं वो उसकी केयर करते हैं। जब क्वीन भी एग डालती है तो जो हेक्सागोनल जो सेल होते हैं, जो साफ सुथरे सेल है, जो क्लीन सेल में एक एक एग डालती है। अगर सिंगल सिंगल एग डाल रही है ना तो इसका मतलब है हमारी क्वीन विग्रेस है, हेल्दी है। अगर क्वीन ने डबल ट्रिपल 5 5 एग्स एक सेल में डालने स्टार्ट कर दिए तो वो सारे अनफर्टिलाइज एग होते हैं, वो हमारी जो क्वीन एक तरह से डैमेज हो चुकी है। अब ये देख पा रहे हो आप फोटो में, एग दिखा रखा है, लार्वा दिखा रखा है, प्यूपा दिखा रखा है, अडल्ट दिखा रखा है। जो अंडा है ये 0 से 3 दिन तक अंडा रहता है, 0 से 3 दिन तक अंडा, ठीक है। उसके बाद ये लार्वे में जाता है, लार्वे से प्यूपा में, प्यूपा से अडल्ट में। एक सर सिंपल सी बात सभी स्टूडेंट्स को बताना चाह रहा हूँ, जो वर्कर भी होते हैं ना वो 0 से लेके 21 दिन तक जो हमारा कॉम सेल होता है उसके अंदर रहती है, और 21 से लेके नेक्स्ट 42 डेज तक, मतलब 21 से 42 जो एक नेक्स्ट 21 डेज आ गए वो उस हाइव के अंदर रहती है, उस कॉलोनी के अंदर रहती है। उससे नेक्स्ट 21 डेज वो फील्ड पर ड्यूटी करती है, मतलब नेक्स्ट 21 डेज फील्ड पे ड्यूटी हो गया, स्टार्टिंग के 21 डेज वो सेल के अंदर ही रहता है, भाई सेल में डेवलपमेंट हो रहा है उसका, अंडा लार्वा प्यूपा अडल्ट बन रहा है, इसलिए 21 डेज सेल के अंदर हो गया। नेक्स्ट 21 डेज वो बॉक्स के अंदर छोटी मक्खियों को फीड करा रही है, छत्ता बना रही है, और बॉक्स के ऊपर गार्ड का ड्यूटी कर रही है एज ए सिक्योरिटी गार्ड, कि दूसरी मक्खियाँ उस पर चोरी के लिए ना आए, वेंटिलेशन करे बॉक्स के अंदर, दूसरी मक्खियों को फीड कराए। लास्ट के 21 डेज वो फील्ड पे जाके ड्यूटी करती है। 21 21 21 ऑलमोस्ट 63-65 डेज हो गए। तो ये उसका टोटल लाइफ साइकिल मैंने बता दिया आपको। जो मधुमक्खियाँ अंडा देती है ये सिंगल सिंगल अंडा देती है, जैसे प्योरली व्हाइट जो आपको 2nd December की फोटो में दिख रहा है, और ये वर्टिकली लगा होता है सेल के अंदर, वर्टिकल लगा होता है। मधुमक्खियाँ कम्प्लीटली जो मेलिफेरा है, एपिस सेरेना इंडिका, ये अंधेरे में रहना पसंद करती है, और अंधेरे में ही हाइव की जो एक्टिविटी चलती रहती है, जैसे अंडे दे रही है, शहद स्टोर कर रही है, कॉम्ब को सील कर रही है, ये सारी पोलन को स्टोर कर रही है, पोलन को खा रही है, दूसरी बीज को केयर कर रही है, सारी चीजें अंधेरे में चलती रहती है मेलिफेरा में और एपिस सेरेना इंडिका में। अब ये मैं लार्वा का डेवलपमेंट दिखा रहा हूँ आपको। जो लार्वा होता है ये सी शेप में होता है, जैसे आपको 2nd फोटो में अपसाइड से दिख रहा होगा, जो लार्वा का जो शेप है वो सी शेप में है, और इसके साथ में व्हाइट कलर का फ्लूइड पड़ा हुआ है इसके जो चारों साइड, वो होता है रॉयल जेली। रॉयल जेली ज्यादा मिलता है हमें जो क्वीन सेल होता है, इसमें क्वीन सेल दिखा रखे हैं मैंने कुछ, एक सेल तो उसमें रॉयल जेली ज्यादा दिख रहा है, और दूसरों में बी ब्रेड होता है, अदर सेल जो वर्कर के सेल होते हैं वो बी ब्रेड खाते हैं, पोलन और एक तरह से नेक्टर का मिक्सिंग, उसको बोलते हैं बी ब्रेड। जो ज्यादा रॉयल जेली खाता है वो लार्वा डेवलप हो जाता है क्वीन के अंदर, जो बिल्कुल थोड़ी सी रॉयल जेली खाता है वो वर्कर में डेवलप होता है, ठीक है। ये मेन डिफरेंस होता है, सिर्फ रॉयल जेली का डिफरेंस होता है
अंडे एक ही होते हैं, वो फर्टिलाइज्ड एग, फर्टिलाइज्ड एग से ही क्यों डेवलप होती है, फर्टिलाइज्ड एग से ही हमारा जो वर्कर डेवलप होता है। तो सिर्फ रॉयल जेली का डिफरेंस होता है, जिसने ज्यादा रॉयल जेली खाई वो बन गया रानी, और जिसने बहुत ही कम रॉयल जेली खाई वो बन गया वर्कर। अब ये मैं दिखा रहा हूँ आपको अडल्ट स्टेज। अडल्ट स्टेज क्या करती है, जो मैंने बताया था 42 डेज तो बॉक्स के अंदर रह गए, अगले 21 डेज फील्ड पे ड्यूटी करना, जैसे नेक्टर लेके आना, पोलन लेके आना, पानी लेके आना, प्रोपोलिस लेके आना। ये फोटो में आपको मधुमक्खी की जो लास्ट वाली लेग्स होती है ना, उसको बोलते हैं जो हिंड लेग्स, वहाँ पे पोलन की बास्केट होती है, उस पोलन बास्केट में वो पोलन को कलेक्ट करके और अपने हाइव के अंदर लाती हुई दिख रही है। पोलन मैंने बताया था आपको, पोलन एज ए प्रोटीन सोर्स होता है मधुमक्खियों के लिए। नेक्स्ट स्लाइड मैम। अब मधुमक्खी उस समय कौन कौन से प्रोडक्ट मिलते हैं, मैंने बताया कुछ देर पहले आपको बता ही दिया था, हनी है, पोलन बी वैक्स है, रॉयल जेली है, प्रोपोलिस है, बी वेनम है। हनी से मधुमक्खियों को मिलते हैं कार्बोहाइड्रेट, पोलन से प्रोटीन, बी वैक्स से वो उसका छत्ता बनाती है, रॉयल जेली से, रॉयल जेली का काम, रॉयल जेली फूड होता है क्विन का, क्विन रॉयल जेली पे ही फीड करती है। प्रोपोलिस जो मधुमक्खियाँ बॉक्स के अंदर लेके आती है, इसका काम कॉस्मेटिक में मेडिसिनल वैल्यू काफ़ी होती है। बी वेनम जो होता है मधुमक्खियों का जहर, ये भी निकाला जाता है, इसके लिए हम एक गिलास की प्लेट यूज़ करते हैं, गिलास की प्लेट में मधुमक्खियों। सर आपकी आवाज़ थोड़ी क्लियर नहीं आ रही। मैडम मेरी साइड से तो शायद नेटवर्क ठीक है, बैकग्राउंड में नॉइस तो है आपके पास। ओके कंटिन्यू सर। जो जैसे डॉक्टर बलराज ने बताया था कि मधुमक्खी क्यों इम्पोर्टेंट है, मधुमक्खी के जो शरीर है ना, बहुत सारे छोटे छोटे न्यूमेरस बाल ही बाल होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे हेयर्स हेयर्स होते हैं, उन हेयर्स की मदद से वो ज़्यादा मात्रा में पोलन पिक कर पाती है। अब मधुमक्खी की बॉडी है ना बहुत ही डिज़ाइन की हुई है, छोटा सा शरीर है इसमें, एज कम्पेयर टू बटरफ्लाई जो तितली होती है उसका विंग स्पैन बड़ा होता है, वेट ज़्यादा होता है, इसलिए वो उतना अच्छा पोलिनेशन नहीं कर पाती जितना बढ़िया पोलिनेशन वर्कर बीज, ये हमारे जो मेलिफेरा, सिरेना इंडिका, डोरसेटा, मतलब बीज उतना बहुत ही बढ़िया पोलिनेशन कर देती है, क्योंकि साइज छोटा है, इंटेलिजेंट क्रिएचर है, मालूम है कब फील्ड पे जाना है, काम कई घंटे के लिए लगातार काम कर सकती है, और एक बहुत बढ़िया सिस्टम होता है, मधुमक्खियाँ डांस करती है, जैसे अगर उसके लेस देन 50 मीटर फूड है मधुमक्खियों के आसपास तो वो राउंड डांस करती है, अगर मोर देन 50 मीटर फूड है तो वो टेल वैगिंग डांस करती है, वेगल डांस करती है, तो उससे सिग्नल जाता है। इसमें मधुमक्खी के शरीर पे दो एंटीना लगे होते हैं, उसको बोलते हैं सेंसरी ऑर्गन ऑफ द बी, उससे वो ह्यूमिडिटी को कैप्चर कर लेती है, कितना ह्यूमिडिटी है एनवायरनमेंट में, टेम्परेचर कितना है, गुड स्मेल किधर से आ रही है, इसलिए ये एक्टिविटीज़ हनी बीज में ऑब्जर्व की जाती है, ये उनके कम्युनिकेशन के मैथड है, एंटीना है, राउंड डांस है, टेल वैगिंग डांस है, कई घंटों के लिए लगातार काम कर सकती है, इन सब चीज़ों ने मधुमक्खी को मोस्ट एफिशिएंट पोलिनेटर बना दिया। मैम नेक्स्ट स्लाइड। अब ये जो आप फोटो में देख रहे हो ना, इसमें एक पिकअप गाड़ी खड़ी है और बॉक्स की, सुपर बॉक्सेस की पैकिंग करने लग रहे हैं हम, सुपर बॉक्सेस की पैकिंग बेल्ट के थ्रू कर दी जाती है। अपनी जगह बैठो, बोलने नहीं दिया, अपनी जगह बैठूंगा। ऊपर हमने वो लगाया इसका टॉप कवर, टॉप कवर के नीचे लगा रखा है इसे जो इधर कवर, और इनको हम ट्रांसफर कर रहे हैं इधर सनफ्लावर के फूल पे, जो नहीं मतलब मस्टर्ड के फूल पे, मस्टर्ड के फूल पे हम हनी बीज को माइग्रेट कर रहे हैं। मैडम नेक्स्ट स्लाइड। इसी को माइग्रेशन बोलते हैं, जो माइग्रेशन होती है रात के टाइम पे ही होती है मधुमक्खियों में, क्योंकि उस टाइम पे बिल्कुल अंधेरा हो जाता है और सारी मधुमक्खियाँ बॉक्स के अंदर वापिस आ जाती है, इसलिए रात के दौरान ही माइग्रेशन की जाती है। एक ये फोटो आपको बहुत शायद अच्छी लग रही होगी, मुझे बहुत अच्छी लगी थी क्योंकि मैंने खुद से इसको क्लिक किया था, ये जो अकेशिया का पेड़ ट्री है, अकेशिया के ट्री के ऊपर फूल आए हुए हैं, और ये जो आपको फोटो दिख रही है ये एपिस डोरसेटा स्पीसीज की है, जिसको बोलते हैं रॉक बी। ये फोटो में जब हम इसको ध्यान से देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है जैसे राफेल जेट है जो है उसके नीचे मिसाइल लगा रखी है, ऐसे इसने पोलन लोड ले रखा है पूरा, और पोलन लोड लेके ये अपने हाइव के अंदर मतलब जाने वाली है, इसने अपना पोलन कैप्चर कर लिया पोलन बास्केट में, जो पीछे वाली टांगे होती है उसमें पोलन को अच्छी तरह से कैप्चर कर लिया और ये अब इसको अपने हाइव के अंदर लेके जा रही है। नेक्स्ट स्लाइड मैम।
मैम प्लीज नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड मैम. स्टूडेंट्स बीच में कुछ पूछना चाहे तो बीच बीच में पूछ भी सकते हैं अगर मेरा स्टूडेंट्स इफ यू हैव एनी क्यूरी यू कैन आस्क फर्स्ट रेज योर हैंड देन आस्क. कोई भी स्टूडेंट हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग करना चाहे तो ट्रेनिंग भी कर सकता है जब सर वो स्टिंग करती है काटती है सर वो सर वो उसके बाद डाई हो जाती है उसके बाद में इसलिए डाई हो जाती है कि जो स्टिंगर होता है ना उसका मधुमक्खी का पीछे की साइड होता है वर्कर बी के स्टिंगर होता है रानी मधुमक्खी के भी स्टिंगर होता है लेकिन रानी मधुमक्खी डंक नहीं मारती है बहुत ही रेयर केस में ही मारती है मतलब मारती नहीं एक तरह से जो वर्कर बी होती है उसके पीछे की साइड जो स्टिंग होता है डंक जब वो डंक मारती है तो उसके डंक सुई जैसा होता है उस पर छोटे छोटे अपोजिट डायरेक्शन में छोटे छोटे कांटे से लगे होते हैं जब वो हमारी स्किन के अंदर पंचर करती है तो वो जो कांटे हैं अपवर्ड डायरेक्शन में उल्टे फंस जाते हैं मतलब स्किन के अंदर वो जो सुई है जाके फंस गई. जब मधुमक्खियाँ अपनी विंग से उड़ती है लोकोमोशन करती है उसको उड़ने की कोशिश करती है तो उसकी जो इंटेस्टाइन होती है जो स्टिंग के साथ में अटैच होती है ना अंदर की साइड में उसके जो पेट की जो आते होती है इंटेस्टाइन स्टिंग के साथ में लगी होती है वो फट जाती है तो उसकी डेथ हो जाती है. इसलिए उसकी डेथ होती है क्योंकि वो फोर्सफुली जब पंचर करती है मधुमक्खियाँ हमारी स्किन के अंदर तो अपोजिट डायरेक्शन में उसमें कांटे लगे होते हैं तो स्टिंग कम्प्लीटली फंस जाता है. फंसने के बाद जो उसका जो एब्डोमेन है वो ब्रस्ट हो जाता वर्कर बी का और उसकी डेथ हो जाती है. इसी तरह ड्रोन की डेथ होती है क्योंकि ड्रोन का जो जेनिटल्स ऑर्गन के पास में जो उसका एब्डोमेन होता है और उसका जो इंटेस्टाइन उसके भी ब्रस्ट हो जाती है. सेम मेथड होता है दोनों में. सर इसका मिनिमम कॉस्ट इन्वेस्टमेंट ये कितना का होगा? अगर हम 50 बॉक्सेस के साथ बी कीपिंग स्टार्ट करना चाहते हैं ना तो हमारा 1.5 से 2 लाख का खर्चा आता है. अगर हम 50 बॉक्सेस के साथ में स्टार्ट करना चाहते हैं 2 लाख के आसपास हमारा खर्चा आता है और वो जितना हम इन्वेस्टमेंट करते हैं उसका कम्प्लीट कवर हो जाता है. जैसे हमने अक्टूबर नवंबर में हमने लगाया 2 लाख के आसपास रुपीस वो हमें 1.5 से 2 लाख हमें जो हमारा विंटर सीजन है जिसमें हम शहद निकालेंगे इसका मस्टर्ड का तोरिए का उसी सीजन में उसका कवर हो जाता है और उसकी कुछ मधुमक्खियाँ भी बढ़ जाती है बीते पर की. सर जो हनी भी होता है सर उसमें उसका जो एग पॉलिश. हेलो हाँ जी बोलो सर. आवाज क्लियर है सर? क्लियर है. आप बोलो सर. का जो हनी भी है सर उसमें सर वो कुछ जो होते हैं जो डिजीज कैरी करते होंगे सर उसमें सर कैसे फाइंड करते होंगे सर? कुछ तो होंगे ना सर. इस हनी भी में जो डिजीज होती है ना वो बहुत ही कम आती है लेकिन आती है. उसके लिए हमें क्या करना होता है बॉक्स की बर्निंग करनी होती है. बर्निंग कैसे करेंगे? एक न्यूज़पेपर लेंगे बॉक्स को कम्प्लीटली खाली कर देंगे सारे फ्रेम दूसरे बॉक्स में शिफ्ट कर देंगे साफ सुथरे बॉक्स में शिफ्ट कर देंगे और उस खाली बॉक्स की बर्निंग करेंगे. बर्निंग न्यूज़पेपर के साथ कर सकते हैं लकड़ी के साथ में बर्नर के साथ में और उसके अंदर सल्फर की डस्टिंग करेंगे मसलिन क्लॉथ के साथ में. उससे क्या होता है कि जो पेस्ट का जो इनोकुलम है जो बॉक्स की दरारें हैं बॉक्स के अंदर थोड़ा बहुत चिपका रहता है वो कम हो जाता है. इस तरह से पेस्ट का इनोकुलम हम कम कर सकते हैं. फॉर्मिक एसिड का यूज़ कर सकते हैं सल्फर का यूज़ कर सकते हैं. इसके अलावा वो बोटनिकल जो ओरिजिन के पेस्टिसाइड होते हैं जो जैसे अजवाइन का रस निकाल के वो डाल सकते हैं. इस तरह के प्रोडक्ट हम यूज़ कर सकते हैं. इसके अलावा अगर बॉक्स के अंदर डिजीज बहुत ज़्यादा आई हुई है और हम एक्सपेरिमेंट पर्पज़ के लिए लगाना चाहते हैं कितना डिजीज काउंट करना चाहते हैं कितना लार्वा इन्फेस्टेड है उसके लिए एक फ्रेम आता है वायर एम्बेडेड फ्रेम. उस फ्रेम की मदद से उसमें बहुत सारे स्क्वायर स्क्वायर होते हैं. हम जैसे उसमें काउंट कर लेते हैं भाई इसमें जैसे 200 स्क्वायर है और इसमें 5 स्क्वायर में ही डिजीज है तो हम उसका कैलकुलेट कर सकते हैं इसमें इतना परसेंट इन्फेस्टेशन है और उसको हम एज एक्सपेरिमेंटल पर्पज यूज कर सकते हैं. अगर हम बॉक्स की टाइम टू टाइम क्लीनिंग करते रहते हैं बॉक्स को हेल्दी रखते हैं उसमें मतलब हर साल क्यूइन को रिप्लेस करते रहते हैं बॉक्स पे सुपर लगाते हैं तो हमारी बॉक्स का मैनेजमेंट अच्छा है तो उसमें डिजीज पेस्ट कम आता है.
आप जो पूछना चाह रहे हो शायद वैक्स मोथ के बारे में पूछना चाह रहे होंगे। वैक्स मोथ जो होता है, वैक्स मोथ जो मोमी कीड़ा होता है, ये बरसात के मौसम में ज्यादा आता है जब ह्यूमिड कंडीशन ज्यादा हो जाती है, क्योंकि उस टाइम पे उसका मल्टीप्लिकेशन बहुत ही फास्ट होता है और वो सभी बॉक्सेस को डैमेज करना शुरू कर देता है। और सरकार सर जैसे एक बी कीपिंग करना चाहेंगे सर, तो उसमें सर लॉस भी तो होते होंगे सर इस फार्मिंग में, मतलब बी कीपिंग में सर, तो सर उसमें रीजन क्या होते हैं सर, उसके काउज क्या होते हैं सबसे मेजर काउज सर? मेजर जो रीजन है वो ये है कि सबसे पहले बेस्ट जगह से ट्रेनिंग लेना है। अगर हमने ट्रेनिंग ही गलत जगह से ली तो हमारा जो मेंटल प्रिपरेशन है गलत हो गया, हम पूरी ज़िंदगी वही करते रहेंगे। इसलिए हमें जो एडवांस इंस्टीट्यूट है वहाँ से हमें ट्रेनिंग लेना चाहिए। ट्रेनिंग लेने के बाद हमें एक बी कीपर के पास जाके सीखना भी है कि बी कीपर कैसे इस एक्टिविटी को रन कर रहे हैं। उसके बाद ही हम मतलब हनी बी बॉक्सेस को परचेज करेंगे और तब उस एक्टिविटी को रन करेंगे। इसमें जो अगर बढ़िया बेनिफिट लेना चाहते हैं तो हमारा जो प्रोडक्ट है ना उसको हम खुद सेल करेंगे तो हमें ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। ये होता है सर। तो सर इसमें लॉस होता कहाँ सर, ये तो आप बताएं सर, ये एक मेथड जो ये सारा प्रोसेस से करके आया होगा सर, उसके लिए भी तो नुकसान होता होगा ना सर कभी मैडम से कोई कारण? मैडम मेरी इसमें पीपीटी में पेस्टिसाइड वाली स्लाइड होगी जिसमें मधुमक्खियां मरी पड़ी है डब्बों के अंदर, वो स्लाइड दिखा दो एक बार बच्चों को। सर दो बॉक्स के बीच का गैप कितना रखना है मिनिमम? सर बॉक्स के जो गैप का जो बीच है मतलब डिस्टेंस है 5 से 6 फीट होना चाहिए। मैडम नेक्स्ट आगे क्या करो? अब आपके जो सवाल है ना आप, वो आपके क्वेश्चन जो पूछना चाहो वो पूछ सकते हो, उसके लिए सेशन ओपन है। हाँ जी सर, वन क्वेश्चन फ्रॉम माय साइड। हाँ जी मैडम। सर इसका मार्केटिंग का थोड़ा बता दीजिए, हनी की मार्केटिंग आप कैसे करते हो, टाइप होता है आपका? मैडम मैं एक मतलब एक फार्मर के लेवल पे मार्केटिंग में बताना चाह रहा हूँ अभी तो। हाँ जी, क्योंकि इतना टाइम हमारे पास। मार्केटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको हम खुद के प्रोडक्ट में ट्रस्ट होना चाहिए। जब आप गुड क्वालिटी का रो हनी प्रोड्यूस करते हो तो कस्टमर आप पर फेथ करते हैं। जब कस्टमर आपका एक बार बन गया ना, कोई भी कस्टमर जिसने आपको रो हनी खिलाया, वो कस्टमर आपका कभी नहीं टूटेगा। क्योंकि जब हम रो हनी खाते हैं तो उसका अलग ही टेस्ट आता है, हमारी टंग पे लगते ही हमें पता लग जाता है। और जो फॉरनर्स जो होते हैं यूरोपियन कंट्रीज के लोग हमारे इंडियन शहद के बारे में बोलते हैं, हमारा शहद ब्रंट हनी है, मतलब एक तरह से जला हुआ शहद है, इन लोगों का प्रोसेस्ड हनी है, वो लोग ज़्यादा लाइक करते हैं रो हनी। रो हनी को हम कितना भी मार्केट कर सकते हैं, हमें उसके लिए हमारे जो बायर्स है, बायर्स हमें कहाँ से मिलेंगे? जो हमारा NCR का एरिया है, हमारा दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई, इसके अलावा चंडीगढ़, पंचकुला, जो अच्छे सिटीज़ है ना, हमें वहाँ पे फोकस करना है। एक बार हमारे कस्टमर वहाँ पे डेवलप हो गए, हनी के बारे में सबसे इसकी ब्यूटी ये है, ये ख़राब ही नहीं होता है। अब मार्केटिंग के बारे में पूछा आपने, जैसे मिल्क के जो प्रोडक्ट है, डेयरी प्रोडक्ट है, उनकी एक लाइफ साइकिल है, जो लाइफ स्टॉक होता है उसकी हर चीज़ एक लाइव, एक जो पेरिसेबल नेचर होता है उसका, हमारी वेजिटेबल्स है इतने टाइम के लिए सेफ रह सकती है। लेकिन शहद एक ऐसी चीज़ है उसका कुछ बिगड़ता ही नहीं है, उसमें न्यूट्रिशन क्वालिटी कम होती जाती है, उसका कलर फेड होता जाता है, लेकिन ऐसे इतनी प्रॉब्लम नहीं आती कि जैसे दूध की मार्केटिंग स्टार्ट करते हैं, दही की करते हैं। इसमें हमारे इंडियन जो मार्केट है इसमें मेन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो हनी का कंजप्शन ही कम है, क्योंकि हमें तो सिखाया नहीं गया, हमें तो ये बता रखा है ना कि हनी एक औषधीय पदार्थ है, इसको दवाई के रूप में, मेडिसिन के रूप में आधी चम्मच लेना, ज़्यादा नहीं लेना। तो हनी तो एक न्यूट्रिशस फूड है, इसको सुबह शाम लेना चाहिए, इसको हम हाथ पे रख के ले सकते हैं, इसको हम मतलब हथेली पे रख के खा सकते हैं, रोटी पे रख के खा सकते हैं, ब्रेड पे रख के खा सकते हैं, नींबू पानी ले सकते हैं, उससे हमारी मेटाबॉलिक एक्टिविटी अच्छी होती है, निवाई पानी के साथ में जो ल्यूकवॉर्म वाटर होता है। मतलब हमें हमारे प्रोडक्ट की थोड़ी सी एडवर्टाइजमेंट करनी है, हमारी फेसबुक के थ्रू, हमारी व्हाट्सएप के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू। जब हम हमारे साथ थोड़ा सा कस्टमर बेस जुड़ जाएगा, ऑटोमेटिक आपका जो मैसेज है वो कम्युनिटी, हमारी जो कम्युनिटी है उसके साथ मास कम्युनिकेशन हमारा हो जाएगा और हम हमारे प्रोडक्ट को। मैडम हमारे सेंटर से बी कीपिंग के लिए सब्सिडी मिलती है, कोई भी फार्मर अगर कोई भी स्टूडेंट भी है एज ए इंटरप्रेनर यहाँ पे स्टार्ट करना चाहे तो यहाँ पे
₹5.10 लगते हैं एक किलो शहद को प्रोसेस करने के, 36 पैसे लगते हैं एक बोतल को पैक करने के, मतलब ₹5.46 में एक किलो शहद आपको प्रोसेस होके मिल गया। ये बात मैंने लास्ट में इसलिए कवर की क्योंकि मैं तो खुद ही प्रोसेस धानी को प्रमोट नहीं करता ना, लेकिन कोई फिर भी प्रोसेस धानी पे मार्केटिंग करना चाहे वो इसके यहाँ पे ₹5.10 में प्रोसेस हो जाता है। कम से कम 5 क्विंटल शहद लेके आना यहाँ पे सेंटर पे, क्योंकि उससे कम लेके आते तो उसका लॉस होता है। और यहाँ पे हनी की टेस्टिंग भी होती है, ₹540 लगते हैं एक सैंपल को टेस्ट करने में। यहाँ पे टेस्टिंग होती है हनी की, यहाँ पे मधुमक्खी पे सब्सिडी मिलती है 85% पूरे हरियाणा में, 85% मिलती है मधुमक्खी के डब्बों पे, 85% मिलती है। जो हमारे बी कीपिंग के जो इक्विपमेंट्स है उन पे 75% सब्सिडी मिलती है। तो ये जो कुछ चीज़ें हैं जो मधुमक्खी के इक्विपमेंट्स कैसे, जैसे शहद निकालने की मशीन है, इसके अलावा चक्कू है, छुरी है, हाई बी वेल है, और बकेट्स है, फूड ग्रेड प्लास्टिक बकेट कोई भी फार्मर ले सकता है यहाँ से। हरियाणा का जो किसान होता है, फार्मर होता है, स्टूडेंट होता है, उसके लिए यहाँ पे ट्रेनिंग फ्री होती है कम्प्लीटली, रहने का खाने का फ्री होता है, चाहे वो 45 डेज की ट्रेनिंग हो, 3 डेज की, 5 डेज की, 7 डेज की। लेकिन जो अदर स्टेट का ट्रेनी होता है फार्मर बी कीपर स्टूडेंट, उससे हम ₹4,000 चार्ज करते हैं एक ट्रेनिंग के, ठीक है। एक बो एकड़ में अगर हम पोलिनेशन करना चाह रहे हैं तो हमारी जो बागवानी की जो फसलें हैं उसमें हम जैसे 1 हेक्टेयर में 5 बॉक्सेस रख सकते हैं। और हमारी एपिस मेलिफेरा बता रहा हूँ मैं, और जो हमारी ऑयल सीड क्रॉप है उसमें हम एपिस मेलिफेरा के 2 बॉक्स, एपिस सेरेना इंडिका के 3 बॉक्सेस रख सकते हैं। ये पोलिनेशन के लिए बताया, लेकिन जब हम कमर्शियल एक्टिविटी करते हैं, शहद निकालते हैं या पोलिनेशन कराते हैं फील्ड पे, तो हम 2-2 बॉक्स नहीं रखते, हम वहाँ पे 50 से 100 कॉलोनी एक जगह पे रखते हैं, 50 से 100 कॉलोनी। टाइम टेबल तो बनी क्या रोस्टर डालना है? हाँ जी, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है, जो स्टूडेंट मुझसे कनेक्ट होना चाहे।